दिस? कुछ नहीं, खाना बनाते वक्त जल गई। अरे ऐसे कैसे, आपने इस पर दवा लगाई? इतने से मैं क्या दवाई लगाना, मामूली सा है, ठीक हो जाएगा। नहीं आप रुकिए, मैं क्रीम लेकर आता हूँ। अरे नहीं नहीं कोई बात नहीं, मुझे तो इस दर्द की आदत पड़ गई है, दवाई से क्या घाव भरते हैं। जब तक यहाँ हूँ आपको दर्द नहीं होने दूंगा, बस दो मिनट में आया। चुक चुक जियो, हमेशा खुश रहो। बेगम साहिबा। हाँ जी। आज भूखा मारोगी क्या? अरे भूल गई, आप बैठिए मैं अभी लाती हूँ। चित्रा रसोई में आ, जल्दी कर। ये क्या कर रहे हो, बच्चों के सामने शर्म नहीं आती? शिवा शिवा। ऐसा आलिशान घर नहीं बना पाया। चलो याद रहे वो जो भी बोले बैल की तरह सर हिला के मान जाना, बाद में मैं देखता हूँ क्या करना है। आपको याद है ना हम यहाँ क्यों आए हैं? समझदारी से बात निपटाना, बियर फैक्ट्री तो बंद के रहेगी। नमस्ते बड़े बाबा। फैक्ट्री के सिलसिले में मिलने आए हैं? क्या बात है बड़े बाबा, सीधे पॉइंट पे आ गए, अंतर्यामी हो आप, ला दे इधर। अरे अरे रहने दो, आपका बेटा ही तो हूँ, यही ठीक हूँ। बोल गया, मेरा भाई अपने बेटों को अपने पास नहीं रखता, बात करता है। बाबा मैं और बड़े बाबा बात कर रहे हैं, बीच में मत बोलो। बड़े बाबा आप तो जानते हैं कि बाबा पिछले कई सालों से गांव वालों की भलाई के लिए सोच सोच कर एकदम बूढ़े हो गए। अब जाकर उनकी वो मंशा पूरी होने को है। अब ये फैक्ट्री अगर हम यहाँ लगाए तो डायरेक्टली 2000 लोगों को फायदा होगा। डायरेक्टली 2000 लोगों को फायदा होगा और इनडायरेक्टली 4000 लोगों को फायदा होगा। अब सब कुछ तुम ही बता दो, बोलो। नहीं आप ही बताओ। और तो और ये पकड़, फैक्ट्री के आसपास हम बनाएंगे मजदूरों के लिए घर, बच्चों के लिए स्कूल, पोस्ट ऑफिस। और पोस्ट ऑफिस नहीं, इंटरनेशनल आईटी कॉरिडोर बनाएंगे। हाँ वही जो उसने बोला, इस तरह से हम पिछड़े हुए गांव को एकदम डेवलप कर देंगे, इंटरनेशनल स्मार्ट सिटी। इस फैक्ट्री में बनने क्या वाला है? बियर बड़े बाबा, बियर। हाँ गाँव में किसी को भी पीनी होगी तो हमारे पास ही आएगा। भैया ये पूरे 500 करोड़ का प्रोजेक्ट है, इसमें हम पार्टनरशिप में आपको 10% दे देंगे। इसमें हम दोनों का फायदा है, इसलिए ताकि आप इस प्रोजेक्ट को लगवाने में हमारी मदद कर सको, मालामाल हो जाओगे। पूरे 50 करोड़? हाँ, ताकि मैं अपना मुंह बंद रखूं। सौदा काफी अच्छा है, तो अगर ये फैक्ट्री लगा दें तो बैठे बैठे करोड़ों कमाएंगे।